रेलवे के इतिहास में पहली बार ड्राइवर गार्ड ट्रेन छोड़कर हुए फरार। घंटों स्टेशन पर खड़ी रही ट्रेन, यात्री थक गए करते करते कंप्लेन। समय की बर्बादी का जिम्मेदार कौन? रेलवे के अधिकारियों ने साधा मौन। सोचिए, आप एक ट्रेन में सफर कर रहे हो, अचानक ट्रेन एक जगह पर खड़ी हो जाए और ट्रेन का ड्राइवर और गार्ड ट्रेन छोड़कर कहीं चले जाएं, तो आप क्या करेंगे? जी हां, इस वीडियो में हम आपको जिस घटना के बारे में बताने जा रहे हैं वो कोई काल्पनिक कथा नहीं, बल्कि एक ऐसा सच है जिसे सुनकर आप दंग रह जाएंगे, क्योंकि यह घटना रेलवे इतिहास की सबसे अलग और सबसे ज्यादा अजीबोगरीब घटना है। दरअसल एक कारनामा हुआ बाराबंकी जिले में पड़ने वाले लखनऊ गोरखपुर रेलखंड के बुढ़वल स्टेशन का, जहां एक नहीं बल्कि दो एक्सप्रेस ट्रेनों के चालकों और गार्डों ने ट्रेन आगे ले जाने से मना कर दिया, क्योंकि उनकी 12 घंटे की ड्यूटी पूरी हो गई थी। है ना यह हैरान करने वाली बात। जानकारी के मुताबिक एक ट्रेन बिहार के सहरसा से चलकर नई दिल्ली जा रही थी, जो कि बुधवार दोपहर 1:15 पर बुढ़वल स्टेशन पहुंची, जिसके बाद चालक और गार्ड ने ट्रेन को प्लेटफॉर्म नंबर 3 और 4 के बीच लगाकर अपने आप को उस यात्रा से अलग कर लिया। मामले की जानकारी जब लखनऊ पहुंची तो दूसरे चालक और गार्ड को वहां भेजा गया। ट्रेन 4:50 पर रवाना हुई। इस बीच यात्रियों ने जमकर हंगामा किया, क्योंकि ट्रेन 3 घंटे 40 मिनट तक रेलवे स्टेशन पर ही खड़ी रही। इसी स्टेशन पर बरौनी से लखनऊ जा रही एक्सप्रेस ट्रेन के चालक और गार्ड ने भी यही कहानी दोहराई, जिससे हर कोई फिर हैरान रह गया। इन दोनों ने भी स्टेशन अधीक्षक को बताया कि उनकी 12 घंटे की ड्यूटी पूरी हो चुकी है और वो अब आगे ट्रेन लेकर नहीं जा सकते। ये ट्रेन शाम 4:04 पर बुढ़वल पहुंची थी। इस ट्रेन के लिए भी दूसरे चालक और गार्ड को लखनऊ से बुलाया गया, जिसके बाद 5:46 पर ट्रेन रवाना हो पाई। ये ट्रेन भी 1 घंटा 41 मिनट तक इसी बवाल के बीच स्टेशन पर खड़ी रही। हालांकि इस पूरे मामले में यात्रियों को हुई असुविधा पर रेलवे कोई जवाबदेही नहीं तय कर पा रहा है, जबकि रेलवे को चाहिए था कि वो ड्राइवर की व्यवस्था पहले से करके रखता और ट्रेन को समय से रवाना करता। रेलवे के अधिकारी भी इस मामले पर मूक बधिर बने हुए हैं, जबकि ये घटना यात्रियों के साथ एक तरह का खिलवाड़ है। ड्राइवर और गार्ड समेत इस मामले में जिम्मेदारी सभी लोगों को यात्रियों को हुई दिक्कतों का जवाब देना चाहिए। गलती किसकी है, साफ होना चाहिए। ये किस तरह की लापरवाही है जहां किसी को भी यात्रियों का ख्याल नहीं है, उनके बर्बाद होते समय का ध्यान नहीं है। सुनने में मामला भले ही हल्का लग रहा हो, लेकिन बहुत गंभीर बात है। रेलवे एक सरकारी संपत्ति है, भले ही सरकार इसका प्राइवेटाइजेशन कर देना चाहती हो, फिर भी अभी तक पटरी पर दौड़ती हजारों ट्रेनों में इस देश के आम नागरिकों के खून पसीने की कमाई का ईंधन पड़ता है। बावजूद इसके उसी आम नागरिक की सुविधा नजरअंदाज कर दी जाती है, जो कि बेहद दुखद है। जापान एक ऐसा कंट्री है जहां पर महज 7 मिनट ट्रेन अगर लेट होती है तो वहां के रेल मंत्री को इस्तीफा देना पड़ता है। वहां के प्रधानमंत्री प्रेस कॉन्फ्रेंस करके देश से माफी मांगते हैं, और एक देश हिंदुस्तान है जहां पर 4-4 घंटे तक बिना ड्राइवर और गार्ड के ट्रेन खड़ी रहती है और रेलवे मंत्रालय जवाबदेही लेने को भी तैयार नहीं है। इसे त्रासदी नहीं तो और क्या कहें। अस्तित्व न्यूज यूपी के लिए ब्यूरो रिपोर्ट।